अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? यकीनन बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ अपना व्लॉग और मैंने रिसीव किया अभी एक पार्सल। तो मैंने उसमें देखा कि उसमें डिवाइस आई है जो मैंने मंगवाई थी, roku एक्सप्रेस। तो ये मेरे काफ़ी सारे फैमिली मेम्बर्स के पास थी, तो मैंने सोचा कि मैं भी मंगवा के देखूँ कि क्या है। तो मैंने मंगवाई है। तो इंशाल्लाह मैं इसकी सारी तफसील अपनी अगली वीडियो में आपको दूंगी जब मैं इसको सेट करूँगी, इंस्टॉल करूँगी। अभी मैं इसको इंस्टॉल नहीं कर रही क्योंकि अभी आज मैं बिज़ी हूँ बहुत ज़्यादा। मैंने अब्दुल हादी को डॉक्टर पर भी लेके जाना है अपने हस्बैंड के साथ, क्योंकि अब्दुल हादी की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। तो उससे पहले मैंने सोचा कि मैं जल्दी से खाना बना लूँ। तो आज मैं बना रही हूँ हबीब का बॉक्स है ये। इसके अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड है। मुगलाई चिकन मैं बना रही हूँ और इसके अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड है। टमाटोस, जिंजर और गार्लिक वगैरह सब कुछ इसके अंदर, अनियन वगैरह सब कुछ पाउडर फॉर्म में मौजूद है। तो इसको अब मैं बनाना शुरू करूँगी। बस करा आपने ये लेना है कि आपने जो है जितना भी चिकन आपने बनाना है उस हिसाब से आप चिकन को अच्छी तरह वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आप किसी भी कंटेनर में उसको डाल लें बनाने के लिए। और उसको आप जब डालेंगे तो थोड़ा सा उसको आप ऑयल के अंदर पहले से जो है थोड़ा सा उसको भून लेंगे। मीन कि ऐसे कच्चे चिकन में कुछ नहीं डालना, क्योंकि फिर उसकी जो स्मेल होगी वो नहीं जाएगी। तो कोशिश करें कि आप उसको पहले ऑयल डाल के अच्छी तरीके से उसका जो एक वो होता है उसको अच्छी तरीके से तल लें उसके अंदर, तो जो है टेस्ट जो है बहुत अच्छा आएगा। तो अब अब्दुल हादी मेरे पास खड़े में और वो मुझे कह रहे हैं कि मसाला मैंने डालना है मम्मा। तो मैंने उनको दे दिया, वो उन्होंने मसाला पोर कर दिया। तो मसाला अब जो है ये डाल दिया हुआ है हबीब का। और मिल्क भी इसके साथ आपने यूज़ करना है, 3 ग्लासेस मिल्क इसके साथ आपने यूज़ करना है। तो मिल्क भी जो है अब्दुल हादी ने डाल दी है, क्योंकि अब्दुल हादी को बहुत शौक है मेरे साथ कुकिंग कराने का। और मैं भी उसको मना नहीं करती, क्योंकि जब बच्चों का दिल कर रहा हो तो बच्चों को करने देना चाहिए। तो अब इसको मैं जो है थोड़ी देर के लिए मैंने इसको पकाया है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जिस तरह मैंने बताया उस रेसिपी से भी इसको ट्राई कीजिएगा। इस वक्त मेरे पास गार्निश करने के लिए कोई चीज़ अवेलेबल नहीं थी, तो मैंने इस पर गार्निश कुछ नहीं किया। वैसे भी ये बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मज़े का लग रहा है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज है अपॉइंटमेंट अब्दुल हादी की, क्योंकि अब्दुल हादी की तबीयत काफ़ी दिन से कुछ ठीक नहीं थी, तो मैंने उसकी अपॉइंटमेंट ली हुई है। तो अभी हमने जाना है उसकी अपॉइंटमेंट के लिए डॉक्टर के पास। तो उसके पेट में कुछ दर्द थी, 2-3 दिन से कंप्लेन कर रहा था। तो मैंने कहा बेहतर है कि डॉक्टर के पास ले जाएं, डॉक्टर को दिखा दें। और कुछ बर्तन थे थोड़े से, तो मैंने सोचा जल्दी से इसको वॉश करके जल्दी से रेडी हो जाऊँ बस जाने के लिए। तो मैं बर्तन जल्दी वॉश कर रही हूँ। आपको पता है कि अगर बच्चा बीमार हो तो फिर माँ को जल्दी सारे काम करने पड़ते हैं। और डॉक्टर पे जब जाना हो तो अपॉइंटमेंट, यहाँ पे तो अपॉइंटमेंट का बहुत होता है। अगर अपॉइंटमेंट से टाइम से पहुँचना पड़ता है, जिस अपॉइंटमेंट पे आपने बच्चे को दिखाना है उस पे आपको पहुँचना ही है। उससे 5 मिनट पहले आपने जो है क्लिनिक में होना ज़रूरी है। तो हम आप आ गए हुए हैं क्लिनिक में और हम वेट कर रहे हैं डॉक्टर का। वेटिंग रूम में थे पहले बाहर, तो अब हम अंदर आ गए हैं, डॉक्टर का वेट कर रहे हैं। तो डॉक्टर ने अब्दुल हादी को चेक किया और कुछ मेडिसिन लिख के दिया। वो करेंगे वायरल बच्चों को इन्फेक्शन हो जाता है, वही है, नॉर्मल चीज़ है कि मेडिसिन दें तो कुछ बेटर हो जाएगा। तो मैं इधर से इसके लिए सिरप लेने आई थी जो डॉक्टर ने मुझे लिख कर दिया। सिरप लेके तो अब्दुल हादी को दूंगी तो कुछ बेहतर बच्चे जो हैं वो, आपको पता है जब बच्चे बेहतर होते हैं तो बच्चे फिर अपनी उन्हीं एक्टिविटीज़ में लग जाते हैं। मुझे बोलने लगा कि मुझे टेंट लगा के दें। टेंट इनके पापा ने ला के दिए हुए थे पर बेड पे लगाए नहीं थे, तो बोल रहा था कि अभी मामा लगा के दें। और अयान के और अब्दुल हादी के दोनों के बेडों में हमने टेंट लगा दिए। तो अयान ने आने से पहले कुछ कैंडीज उठा ली थी स्टोर में से। तो अब्दुल हादी को तो मैं बिल्कुल नहीं अभी कैंडी वगैरह दे रही। तो मेरे प्यारे प्यारे ब्रदर एंड सिस्टर, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।